हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को डेल का मल्टी मीडिया कीबोर्ड को दिखाने वाला हूं। किस प्रकार का यह कीबोर्ड है और क्या क्या फैसिलिटीज़ के अंदर डेल ने दिया है और इसका लुक किस प्रकार से है, पूरा डिटेल से मैं बताने वाला हूं। और कितना प्राइस इसका पड़ता है ऑनलाइन और ऑफलाइन में, तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो देखिए, मैंने डेल का मल्टीमीडिया कीबोर्ड लिया है जिसका मॉडल नंबर KB216 है। ये ओनली कीबोर्ड है, इसमें कीबोर्ड विथ माउस भी आता है। तो फिलहाल मैंने कीबोर्ड सिर्फ परचेज किया कि कीबोर्ड के मेरा ज़रूरत था, इसलिए मैं सिर्फ कीबोर्ड ही लिया। इसका वारंटी आप लोग देख सकते हैं, 3 ईयर्स का वारंटी है। और काफ़ी लुक में आप देख सकते हैं, कीबोर्ड काफ़ी एट्रैक्टिव है। और इसका देखिए, ये साइड से मल्टीमीडिया और कुछ इंट्रोडक्शन यहाँ पर दिया गया है इसका। और इसका प्राइस देखिए, ऐसे तो लिखा हुआ ज़्यादा, लेकिन इतना में आता नहीं है। कीबोर्ड 1299 रुपये लिखा हुआ है। तो चलिए मैं इसे अब अनबॉक्सिंग करके आपको दिखाता हूँ किस प्रकार से इसका लुक है और कैसा ये कीबोर्ड है। तो चलिए फटाफट मैं इसे अनबॉक्सिंग कर लेता हूँ। चलिए इस साइड से लगा हुआ है रेपर, इस रेपर को मैं निकाल दिया और ये साइड से लॉक है। चलिए, डबल पैकिंग किया गया है इसके अंदर, आप लोग देख सकते हैं। एक पैकिंग और है, ये मैंने इसको निकाल दिया। ये ऊपर से कवर था और एक पैकिंग है, ये भी काफ़ी अच्छा से पैकिंग किया गया है। चलिए यहाँ से इसका ओपन कर देता हूँ और यहाँ से चलिए, जो ऊपर का लुक था सेम वैसा ही कीबोर्ड है इसके अंदर भी। चलिए मैं इसे हटा देता हूँ। चलिए, इसमें कुछ यूज़र गाइड मिला है और कैसे यूज़ करना, टोटल चीज़ लिखा हुआ है, बहुत सारा भाषाओं में है। चलिए, इसका कोई ज़रूरत नहीं है, चलिए मैं इसे हटा देता हूँ। अब देखिए, इसका वायर भी काफ़ी लंबा है, देख सकते हैं आप लोग। चलिए मैं इसे बाहर निकाल लेता हूँ। आप लोग देख सकते हैं, काफ़ी स्लिक बटन बनाया है इसका और लुक भी काफ़ी बेटर है, आप लोग देख सकते हैं। और ये देखिए, मल्टीमीडिया कहने का कीबोर्ड का मतलब आप देख सकते हैं यहाँ पर। जो अदर कीबोर्ड आप जनरली लेने जाएंगे तो इसमें ये चीज़ नहीं रहेगा फैसिलिटी। और इसमें देखिए, ये बिल्कुल आपको लैपटॉप वाला फील आएगा, जो लैपटॉप में की बना हुआ रहता है उस प्रकार से इसका कीज दिया है। यहाँ पर देखिए FN का फैसिलिटी अदर में नहीं रहता, इसमें आपका FN दोनों जगह मिला हुआ है, लेफ़्ट राइट दोनों साइड में। और बाकी जो इसका लुक है काफ़ी अच्छा लगा, कलरफुल में। यहाँ पर आपको जो हाईलाइटेड किया है वो दिया गया है, आपका जूम है, प्ले नेक्स्ट और करने के लिए, ऑफ करने के लिए बटन, और वहाँ पर साउंड के लिए आपका जो साउंड बनाने के लिए जो लैपटॉप में फैसिलिटी दिया जाता है। बाकी मिला जुला कर ये लाइट वेट कीबोर्ड है, आप लोग देख सकते हैं। पीछे का लुक इस प्रकार से है, आप यहाँ से इसका ऊपर कर आप कीबोर्ड को इस प्रकार से आप रख सकते हैं, ये ऊपर की ओर हो जाएगा। आप यहाँ से टाइपिंग आराम से कुछ भी कर सकते हैं, बहुत इजी है। और इसका बटन जो कीबोर्ड वाला फील आता है, काफ़ी स्मूथली आपका वर्क करता है, आपको फील नहीं होगा कीबोर्ड करने में, हाथ फटाफट चलता रहेगा, आप आराम से इजी से टाइपिंग आराम से इस पर कर सकते हैं। अब चलिए मैं इसका प्राइस की बात कर दूं तो आपको ये ऑनलाइन में फ्लिपकार्ट पर आपको 599 के तकरीबन आ रहा है आपको। और ये ऑफलाइन में आपको 500 रुपये और 550 रुपये के बीच में आपको ये ऑफलाइन आपको अवेलेबल है कीबोर्ड। तो आपको जिस प्रकार से सुविधा हो उस प्रकार से आप ले सकते हैं। ऑनलाइन तो ऑनलाइन भी कर सकते हैं, उसमें कुछ आपको डिस्काउंट मिल जाएगा। इसका मैं आपका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, कौन सा कीबोर्ड है उसका पूरा डिटेल से मैं डिस्क्रिप्शन लिंक दे दूंगा, आप वहां से जाकर इसे ऑनलाइन परचेस कर सकते हैं। और अगर आपको ये ऑफलाइन मार्केट में मिल जाता तो वहां से अभी आप ऑफलाइन मार्केट से आप एक कीबोर्ड ले सकते हैं, बेटर क्वालिटी का कीबोर्ड है और लुक इसका काफ़ी अट्रैक्टिव बनाया है। तो आज के वीडियो में बस यही था दोस्तों, हम ऐसी रिलेटेड वीडियो हमेशा लाते रहेंगे। तो आप मेरे चैनल पर नए आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। अगर मेरा वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।